बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रियाज अहमद आपको अपने यूट्यूब चैनल में वेलकम करता हूं। आज मैं आपको डॉक्टर रैकविक की आर सीरीज़ की एक यूज़फुल मेडिसिन R49 के बारे में बताऊंगा। इसको किन साइन एंड सिम्टम्स में इस्तेमाल करना चाहिए और कितनी डोज लेनी चाहिए और इसमें कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन शामिल हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। अभी चलते हैं साइन एंड सिम्टम्स की तरफ। व्यूअर्स, R49 पुराने नज़ला ज़ुकाम और केरा यानी आपके गले पर जो नज़ला गिरता है इसके लिए इंतहाई इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपकी नाक हमेशा बहती रहती है, आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, आपको हर वक्त छींकें आती रहती हैं, तो R49 इसके लिए बेस्ट रेमेडी है। अगर आपको अपने चेहरे की हड्डियों जो आइज़ के नीचे है और नाक की जड़ जहाँ से नाक शुरू होती है, नज़ला ज़ुकाम की वजह से वहाँ दर्द रहता है और ये दर्द ऐसा है जिसमें आपको सर में और चेहरे की हड्डियों में भारीपन महसूस हो और ऐसा लगे कि कोई चीज़ अंदर जमी हुई है, तो ऐसी कंडीशन में R49 बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको सर में दर्द है नज़ला ज़ुकाम की वजह से और आप सर को आगे झुकाते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि सर में कोई चीज़ भरी हुई है, तो यहाँ पर R49 बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपका नज़ला गले पर गिरता है और ऐसी कंडीशन है कि आप रात को सो भी नहीं सकते, तो ऐसी कंडीशन में R49 बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपको एक्यूट कंडीशन है, ये नज़ला ज़ुकाम में आपकी नाक बह रही है, आपके गले पर बहुत ज़्यादा नज़ला गिर रहा है और साथ में आपको हल्का बुखार भी है, तो ऐसी कंडीशन में R49 बहुत अच्छा काम करती है। R49 नज़ला ज़ुकाम की वजह से जो सूंघने और चखने की हिस्स ख़त्म हो जाती है उसमें भी अच्छा काम करती है, ये उनको बहाल करती है। ये नाक में गोश्त बढ़ जाने की सूरत में भी बहुत अच्छा काम करती है। प्योर्स R49 पुराने नज़ला ज़ुकाम, चेहरे की हड्डियों पर नज़ले का असर, गले पर नज़ला गिरना, नज़ले की वजह से सूंघने और चखने की हिस्स का ख़त्म हो जाना, एलर्जी, छींके आना, नाक का हर वक्त बहते रहना, नाक के अंदर गोश्त का बढ़ जाना, इन सब कंडीशंस के लिए R49 इंतहाई इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। नज़ला ज़ुकाम की वजह से जो सर दर्द होता है और चेहरे की हड्डियों में भी जो दर्द होता है उसके लिए भी इंतहाई इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। व्यूअर्स, अभी चलते हैं R49 की कंपोजिशन की तरफ। R49 में आर्सेनिकम अल्बम, कलकेरिया कार्ब, काली बाइक्रोम, मर्क्यूरियस, पल्सिटीला, सीपिया और सल्फर जैसी बेहतरीन मेडिसिन शामिल हैं जो साइनोसाइटिस यानी नज़ला ज़ुकाम और केरा के लिए इंतहाई बेहतरीन मेडिसिन हैं। व्यूअर्स, अभी चलते हैं R49 के इस्तेमाल की तरफ। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम और केरा और एलर्जी काफ़ी अरसे से मसला है, तो इसके लिए आपने इससे 10 से 15 कतरे दिन में 3 दफ़ा 1/4 कप पानी में इस्तेमाल करने हैं और ये आप आधा घंटा पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आधा घंटा बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम ताज़ा लगा है यानी कुछ ही दिन हुए हैं और गले पर रेशा गिर रहा है, साथ में एलर्जी छींके हैं, तो इसके लिए आपने इसके 10 से 15 कतरे 1/4 कप पानी में हर घंटे बाद या हर 2 घंटे बाद आराम आने तक इस्तेमाल करने हैं। मेडिसिन के इस्तेमाल के साथ आपने कुछ और चीज़ों का भी ख्याल करना है। आपने खट्टी और तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना। अगर आपने दूध पीना है तो इसमें हल्की सी पत्ती डालकर इस्तेमाल करें। ग्रीन टी का इस्तेमाल करें। रात को सोते वक्त स्टीम लें यानी सादा पानी उबाल कर इसकी भाप लें। इससे आपके नाक के बंद रास्ते खुल जाएंगे और जो म्यूकस यानी नज़ला जमा हुआ है वो भी बाहर निकलेगा। और व्यूअर्स, आपने नमाज पंजगाना का भी एहतमाम करना है। मेडिसिन लेने से पहले 3 दफ़ा दुरूद शरीफ और दरमियान में 3 दफ़ा सूरह कौसर और आखिर में फिर 3 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर मेडिसिन लेनी है। व्यूअर्स, अभी